यहाँ पर इंडिया के आदमी को एक पुराना सा मशीन मिलता है, जिसके बाद ये आदमी उस मशीन को देखता है तो उस मशीन के हाल पूरी तरीके से बेहाल थे। लेकिन फिर भी इंडिया का ये आदमी इस मशीन को सुधारने के लिए अपने घर ले जाता है और इस मशीन के सारे पार्ट्स को अलग अलग करने लगता है। देखते हैं क्या ये इंडिया का आदमी अपने जुगाड़ से इस मशीन को ठीक कर पाएगा। अगर आप भी इस जुगाड़ू इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और यहाँ पर ये आदमी मशीन के सभी पार्ट्स पर कलर करके उन्हें नया कर देता है। और अब बारी आती है इन चमचमाते पार्ट्स को मशीन में कसने की। और अब ये आदमी मशीन को चेक करने के लिए जाता है और यहाँ पर ये मशीन एकदम नई की तरह वर्क कर रही थी। अगर आपको ऐसा पुराना मशीन मिलता है तो आप क्या करते?